नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल मल्टीटास्क में। आज हम बात करते हैं बारिश के पानी स्टोर की। जैसा कि आप देख रहे हैं कि जो होदी हमने बनाई हुई है, इसको हम टंकी कहें, होदी कहें, जो भी आपके पास है, इसमें सारा का सारा बारिश का पानी स्टोर हो रहा है। कैसे हो रहा है अभी देखिए, बारिश जो हो रही है वो भी इसके अंदर हो रही है। और ये जो देखिए, ये जो ट्रेन है, इनके ऊपर से जो भी पानी आ रहा है, इसमें हमने 50% स्टोरेज किया है। ये देखिए आप, ये 50% तक है, बाकी का 50 वेस्टेज आ रहा है। क्योंकि हमारे पास कागज़ थोड़ा सा छोटा था, तो हमने सोचा क्यों नहीं बारिश का पानी स्टोरेज कर लिया जाए, क्योंकि ये पानी पेड़ पौधों के अंदर देते हैं तो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। आपके पेड़ पौधे ज़्यादा ग्रोथ करते हैं, कलम उगाने में भी अच्छा काम आता है। अब देखिए, आज बारिश हुई है थोड़ी, तभी इतना पानी इसमें स्टोर हो गया है। अगर हम और ज़्यादा स्टोरेज करना चाहें तो हम इसकी लेंथ को बढ़ा के वहाँ तक कर सकते हैं, या वहाँ पे कोई कागज़ लगा के उसका पानी इस प्रकार से कर सकते हैं कि वो इसके अंदर आ सके। तो दोस्तों, बारिश का सीज़न चल रहा है। अगर आपको बारिश के पानी की आवश्यकता है कलम लगाने में या किसी भी विशेष प्रकार से, तो आप बारिश का पानी बेहतर तरीके से स्टोर कर सकते हैं, पानी की बचत कर सकते हैं। ये पानी बहुत ही वैल्यूएबल है, कीमती है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों, आप भी अपने घर में या कहीं खेत खलिहान में बारिश का पानी स्टोर कर सकते हैं। उसको आप अच्छी प्रकार से, अच्छी जगह जहाँ भी आप यूज़ करना चाहें, उसको काम में ले सकते हैं। एक छोटा सा कागज़ लगा हुआ है, इसमें ज़्यादा कोई कॉस्ट भी नहीं है। ये कागज़ की कॉस्ट पड़ी है सिर्फ मात्र 100 रुपये, 100 ओनली। तो देखिए, कागज़ में होद तैयार हुआ है 5 बाई लगभग 7 फुट। तो 5 बाई 7 फुट का आप होद तैयार करेंगे, उसमें 1000 लीटर तक का पानी आप स्टोर कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इससे ज़्यादा भी कर सकते हैं, वो अपनी आपकी इच्छा के अनुसार है। तो कागज़ लें, खड्डा खोदें और उस पर कागज़ बिछा दें इस प्रकार से, और इस तरीके से कागज़ को लगाएं कि बारिश का पानी सीधा उसके अंदर गिरे। जैसे अभी यहाँ पे टैन है, इन टैन से जो भी बारिश का पानी आ रहा है वो सीधा का सीधा इसके अंदर यहाँ पे गिर रहा है। जैसे मैं आपको दिखाऊँ थोड़ा सा नज़दीक ले जाके, तो देखिए आप, ये देखिए ऊपर से बूंदें गिर रही हैं, सीधा इसके ऊपर गिर रही हैं। तो अभी बारिश कम है, जैसे जैसे ज़्यादा बारिश होएगी पानी बढ़ता जाएगा। अनुमानतः 200 लीटर के आसपास पानी इसमें स्टोरेज हो चुका है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। लाइक ज़रूर कीजिए, लाइक आपका कोई पैसा नहीं लगता। चैनल अगर आपके काम का है तो सब्सक्राइब कीजिए। इसमें हम विशेष प्रकार की, अनेकों प्रकार की चीज़ों के बारे में डिस्कस करते हैं। जो शेयरिंग सिस्टम है हमारे पास, जो नॉलेज होती है वो आपके साथ शेयर करते हैं। हो सकता है आपकी काम आ जाए। आपकी काम की अगर कोई नॉलेज है तो आप ज़रूर शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।